हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम गौरव कुमार है और मैं पीएमकेवीवाई के अंतर्गत डीएसएन एजुकेशनल इंस्टीट्यूट रामपुर से एफटीसीपी का छात्र हूँ। आज मैं आपको रैम इंस्टॉलिंग के बारे में बताऊंगा। जैसा कि आप देख रहे हो दोस्तों, ये हमारी मदरबोर्ड है। ये 2 रैम स्लॉट हैं। सबसे पहले हमें रैम को इंस्टॉल करने के लिए रैम स्लॉट के इसे अनलॉक्ड करना होता है। अनलॉक्ड करने के बाद में ये हमारी रैम है, रैंडम एक्सेस मेमोरी जो DDR2 है। इसमें 240 पिन होती हैं और इसे इंस्टॉल करने के लिए इसमें ये कट है। इस कट को स्लॉट के कट से मैच करना होता है। मैच करने के बाद में इसे थोड़ा प्रेस करना होता है, जिससे ये अपने आप ही लॉक्ड हो जाता है। थैंक यू फ्रेंड्स। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट्स करें। धन्यवाद।